साथियों 30 फीट 3 इंच बाई 31 फीट 4 इंच का एक प्लान बना हुआ है जो साउथ फेस का है। फ्रंट साउथ है, बैक नॉर्थ है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है। इसमें 2 ठो बेडरूम, एक किचन, एक टॉयलेट, एक हॉल, बाहर से स्टेयर, पार्किंग और साइड से ये 6 फीट जो रास्ता छोड़ा हुआ है साइड से इसमें है। इसमें क्या है कि हम यहाँ पर एक गेट पूरब से भी दे सकते हैं, ईस्ट फेस से भी दे सकते हैं और ये मेरा पार्किंग का मेन गेट हो गया। साथियों अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और ऑनलाइन नक्शा अगर कहीं पर अगर बनवाना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। सो थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो।